हेलो गाइस, मौसम देखो और बारिश हो रही है। और देखो ये माली लोग क्या कहते हैं, बारिश में भी इनको चैन नहीं मिल रहा, अपने वो कर रहे हैं। देखो गाइस, ये देखो गाइस, ये क्या उखाड़ रहे हो तुम? हम ये पत्ते उखाड़ रहे हैं। श्रीमान जी हम पत्ते उखाड़ रहे हैं। क्यों उखाड़ रहे हो? ये बगीचा हमारा खराब हो गया, बाढ़ तूफान आई रात को, सब टूट गया हमारा। गर्मी आ गई तो ठंड लगी। ओ बिजली कड़की थी अभी। तेरी बिजली बढ़ गई? नहीं गाइस, ये देखो बहुत तेज बारिश हो रही है। गाइस आपको बादलों की आवाज भी आ रही होगी। ये देखो बहुत प्यारा मौसम हो रहा है गाइस। यहाँ पे इतनी गर्मी हो रही थी, सही है बारिश आ गई। कितने मस्त दिख रहे गाइस पेड़, देखो ग्रीन ग्रीन। बादल देखो और कितने काले हो रखे। हो गया तुम्हारा? अभी हमारा काम प्रगति पे है, बहुत तेजी पे।